अगर एक्शन मूवीज में कोई साउंड इफेक्ट ना हो तो ये लोगों के लिए बहुत ही बोरिंग बन जाएगी। लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि एक्शन मूवीज में यूज होने वाले ये साउंड इफेक्ट आखिर कैसे बनाए जाते हैं? आइए जानते हैं। आपने फिल्मों में अक्सर बोन ब्रेकिंग के कई सीन देखे होंगे जिससे ये फोले आर्टिस्ट सब्जियों और अखरोट को तोड़कर कुछ इस तरह से बनाते हैं। वैसे ही तलवारबाजी के साउंड इफेक्ट को इन फोले आर्टिस्ट के द्वारा कुछ इस तरह से बनाया जाता है। और बता दें कि पंच के साउंड इफेक्ट्स को बनाने के लिए ये फोले आर्टिस्ट मांस पर मुक्के मारकर कुछ इस तरह से बनाते हैं।